नमस्कार, द ओली को देखने वालों का स्वागत है। अगर आप दमदार इंजन और लाजवाब डिज़ाइन वाली बाइक खरीदने का सोच रहे हैं तो यह वीडियो आपके लिए है। आज हम बात करेंगे यामाहा एक्सएसआर 155 के बारे में, जो अपने शानदार फीचर्स और अफोर्डेबल प्राइस टैग के साथ मार्केट में धूम मचा रही है। दोस्तों, यामाहा एक्सएसआर 155 का डिज़ाइन वाकई कमाल का है। यह बाइक रेट्रो और मॉडर्न डिज़ाइन का बेहतरीन कॉम्बिनेशन है। आपको इसमें फुल डिजिटल स्पीडोमीटर, ट्रिप मीटर और ओडोमीटर जैसे एडवांस फीचर्स मिलते हैं। साथ ही इसका डिस्क ब्रेक सिस्टम आपकी सेफ्टी को और बेहतर बनाता है। अब बात करते हैं इसके दमदार इंजन और माइलेज की। यामाहा एक्सएसआर 155 में आपको 155 सीसी का पावरफुल इंजन मिलता है, जो आपको बेहतरीन परफॉर्मेंस देता है। यह बाइक 1 लीटर पेट्रोल में करीब 45 से 50 किलोमीटर का माइलेज देने में सक्षम है। इसके अलावा इसमें ड्यूअल चैनल एबीएस और 5 स्पीड मैनुअल गियरबॉक्स भी मिलता है, जो इसे और ख़ास बनाता है। अगर कीमत की बात करें तो भारतीय बाजार में यामाहा एक्सएसआर 155 की शुरुआती कीमत सिर्फ 1 लाख से 1,50,000 तक हो सकती है। और अगर आप इसे ईएमआई पर खरीदना चाहते हैं तो आपको 8.67% की ब्याज दर पर सिर्फ 24 महीने के लिए आसान किश्तों में यह बाइक मिल जाएगी। आइए अब आपको बताते हैं कि क्यों खरीदें यामाहा एक्सएसआर 155 बाइक। इसमें आपको 19 बीएचपी सिंगल सिलेंडर 4 स्ट्रोक 4 वेव दमदार इंजन और बेहतरीन माइलेज मिलता है। इसमें रेट्रो मॉडर्न डिज़ाइन है। इसमें शानदार सेफ्टी फीचर्स हैं। इसमें 10 लीटर फ्यूल टैंक कैपेसिटी है। इसमें पावरफुल हाइड्रोलिक डिस्क ब्रेक है। और सबसे बड़ी बात, ये अफोर्डेबल प्राइस और ईएमआई ऑप्शंस के साथ उपलब्ध है। अब बात करते हैं इसकी लॉन्च डेट की। बता दें कि यामाहा इस बाइक को फेस्टिवल सीजन में लॉन्च कर सकती है। तो दोस्तों, यामाहा एक्सएसआर 155 आपके लिए एक परफेक्ट चॉइस हो सकती है अगर आप स्टाइल, परफॉर्मेंस और बजट का सही कॉम्बिनेशन ढूंढ रहे हैं। आपका कीमती समय देने के लिए धन्यवाद।